पैसों से जुड़ी ये 4 जरूरी बातें। नंबर 1, पैसा तब तक कमाओ जब तक कि महंगी चीजें सस्ती ना लगने लगे, चाहे वो सम्मान हो या सामान। नंबर 2, पैसे कमाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन पैसे कमाकर कभी घमंड ना करना बहुत बड़ी बात है। नंबर 3, पैसा कितना भी गिर जाए, लेकिन इतना कभी नहीं गिरता जितना कि इंसान पैसे के लिए गिर जाता है। नंबर 4, पिता की दौलत पर तो हर कोई बेटा घमंड कर सकता है, लेकिन मजा तो तब है जब दौलत बेटे की हो और